देखु मो क्वार्टर बाहर केते जोर से वर्षा होची। बाहर दृश्य वर्षा हेले बाहर दृश्य अत्यंत मंत्रमुग्धकर। जाहू वर्षा है ना जो टाइप गुड़गुड़ी होता पशु पक्षी इवन कि मनीष माने भी बंचवा पूरा कष्ट होता। आउ एठी ना वर्षा है माने गाँ मानक कौन हुए ना लाइन पावर कट हुए। तो लाइन कटि जाइए ना मो क्वार्टरटा देखी था। मो क्वार्टरटा तो भंगा ददरा क्वार्टर छाड़ तथापि ये क्वार्टर मु निजको एडजस्ट कर चली जहाँ भी हो गवर्नमेंट क्वार्टर कौन करवा।